हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अरे कैरेक्टर होता है ये फ्लैश, इसको हम कैसे अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको टोकन अनलॉक करना होगा। यू अनलॉक फ्रेश। ये देखिए दोस्तों, हमारा फ्रेश अनलॉक हो चुका है। 120 अनलॉक फंक आउटफिट। देखते ये हमसे अनलॉक होता है फिर नहीं, और कोई अनलॉक हो जाए तो भी बढ़िया बात है। देखते हैं कोई अनलॉक होता है और फ्रेश तो अनलॉक हो गया। यस, वन मोर टू अनलॉक। ठीक है, यस अनलॉक ट्रिक स्कैम आउटफिट। यस, ये देखिए दोस्तों, अनलॉक कैम आउटफिट। ये अभी 200 का है। तो अभी ले लूँ। स्पाइक अनलॉक हो जाए अच्छे ही है। You unlock Jack's star outfit. Yes. ये unlock star outfit Jack. बिल्कुल करता हूँ। select एक बचा इसका। अभी यही दोनों बचे हैं इसके। अभी इसका यही नहीं हुआ है तो ये भी बचा है। यही होता है पंक आउटफिट, रॉक आउटफिट। पहले अब हम स्पाइक को अनलॉक करेंगे, तभी मेरा मकसद पूरा होगा। चलिए का स्पाइक अनलॉक हो जाए। स्पाइक का बहुत कम आ रहा है। गिटार सबसे ज़्यादा मुझे पता है कौन आ रहा है। सबसे ज़्यादा आ रही है हैट। टू, 3, 4, 5 ऐसे हैं जो टोकन बॉक्स ही है। देख सकते हैं आप।
Just hot outfit. Yes. Select. Oh ये select हो जाएगा. Yes. UFOs आना कम बनने लगा है. लो नाम लिया और UFO हाजिर. चलिए अब तुम से कमा रहे हो. टीम लोग स्पाइक. अब 319 more to unlock your journey. इसके अलावा तो कुछ आ ही नहीं रहा. उठानी ये लड़की है, मुझे पता ही नहीं था. यस मैं तो दोस्तों बाय बाय. मैं अब अगले वीडियो में बताऊंगा कि यूटॉनी कैसे अनलॉक करते हैं. चलिए दोस्तों बाय बाय. सी यू टाटा बाय बाय.